एक गरीब किसान मिराज अपने बगीचे से सेब तोड़ रहा था। वह उन सेबों को बाजार में बेचता था और पैसे कमाता था। बाजार से लौटने पर उसने देखा कि उसके पेड़ से कुछ सेब गायब थे। उसके पड़ोसी ने बताया कि एक तोता उसके सेब ले गया है। वह गुस्से में वहां भागा, लेकिन उसने देखा कि तोता कुछ अंडों के पास बैठा था। वह चुपचाप वहां से निकल आया और सोचने लगा कि शायद वह अपने होने वाले बच्चों के लिए सेब इकट्ठा कर रहा था। तभी अचानक बादल घिर आए। वह दौड़कर गया, उस तोते को बचाया और उसे अपने घर ले आया। दया सबसे पहले आती है मेरे दोस्त। हो सके तो सब्सक्राइब करके जाना।